तो वेलकम माई मोहम्मद फिरोज यूट्यूब चैलेंज। और जो भी चैलेंज पे नया है लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। और आप लोग देख रहे हो सुपर स्प्लेंडर i3s मॉडल। तो इसका हम लोग पूरा इंजन फिटिंग वीडियो बताएंगे। और देखो, एक गाड़ी ओपन होता है इंजन बोले तो 5 साल के बाद ओपन होता। तो गाड़ी को क्या रहता है, टॉकरा, गियर पैडल, गियर के लिए पूरा अभी हम लोग का ओपन हुआ। नेक्स्ट वीडियो पे आप लोग को मिल जाएगा वो वीडियो। हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए प्यारा। और हमारा आईडी प्रोफाइल में जाए तो वो वीडियो पे आप लोग को मिल जाएगा। इसका पार्ट 2 में है। तो अब इसका टाइमिंग पूरा बताएंगे हेड पर, वो भी नेक्स्ट वीडियो पे है। तो वीडियो प्यार से आप लोग को बहुत दिक्कत से बनाते हैं और लाइक कर दीजिए और वीडियो एंड तक पूरा बने रहे। तो ये 11 देखो, हमारा 11 पूरा बटना हो गया। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम लोग किक का पैडल रहेगा वो भी फिट कर लेंगे, बियरिंग फिट कर लेंगे। करने के बाद पूरा आप लोग को फिटिंग का वीडियो आप लोग को दिखा दूँ। आप लोग ऐसे चैलेंज पे बने रहे हो। ये किक का पैडल देख रहा हूँ, ये पैडल लगा लेंगे। तो हम लोग क्या करें, मैग्नेट तरफ से 11 निकालें। तो उसके अंदर तरफ निकालते क्या रहता है, इसके तरफ से निकाले तो न्यूट्रल का 25 चेक नहीं कर पाते। इसका वास्ते हम लोग इस तरफ से चेक करते हैं और खोलते हैं। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, बिगिन का जो कनेक्टर रहता है उसको बैठा लेंगे। और वो जो बारीक बारीक लॉक रहता है आप लोगों को मालूम है, वो सब चेक कर लेना। सब तो चेक करना पड़ता। तो ये हमारा डालना हो गया देखो। तो ये कवर है, पूरा चेक कर लेना। चेक करने के बाद उसके बाद पूरा पहले पेस्ट लगा लेंगे। पेस्ट लगाने के बाद उसके बाद पूरा फिट करेंगे। और गियर जो टाइमिंग रहता है वो टाइमिंग वो फिर जाके पहले न्यूट्रल होता है चेक कर लेना। देखो, गाड़ी फिट करने के बाद कुछ मिस्टेक भी हो जाते तो उसको चेक करने तो आसान रहता है और इजीली भी रहता। तो अब क्या करेंगे, पेस्ट लगा लेंगे। पेस्ट लगाने के बाद और ऊपर से ऑयल डाल देंगे। क्या रहता, इंजन स्टार्ट करे तो तुरंत पूरा बियरिंग फियरिंग के पूरा ऑयल नहीं जाता। तो ऊपर से ऑयल डाल देंगे। ऑयल डाले तो क्या रहता है, ईजिली रहता। और जहाँ जहाँ मिस हो गया बोलते हैं उधर उधर थोड़ा लगा देंगे। और सुपर स्प्लेंडर जो i3 जो इंजन फिटिंग देख रहा है उस पर पैकिंग नहीं आता देखो। तो पैकिंग हम लोग डाले भी नहीं। और लीडर का जो पट्टी रहता वो पट्टी का स्प्रिंग आता है, स्प्रिंग हम लोग डाल देंगे। थोड़ा हल्का ग्रीस लगा के रखा है तो क्या रहता है, बाहर नहीं आता। तो पहले से वैसा पुशिंग होता रहता है, लीडर का ऐसा लगता रहता। ये हमारा कवर बैठाना हो रहा है देखो। तो कवर में थोड़ा मार जो ज़्यादा नहीं करना, प्यार से आराम से बैठाना। आराम से बैठा है तो क्या रहता वो इजीली रहता और थोड़ा दिक्कत भी ज़्यादा नहीं होना। तो बियरिंग पीसिंग हो जाता नहीं तो गियर जाम होता रहता। और बिगिन का जो बिगिन रहता क्लच कवर बोल्ट लगाने के बाद तो ईज़िली फिरना। तो ईज़िली फिर रहता क्या रहता, अच्छा रहता। ये कवर हमारा पूरा नट पहले फुल टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद ये हमारा टाइट हो गया देखो। और बियरिंग जो ऊपर आता देखो ऐसा डल करता। तो ये 3 पट्टियाँ आता, 3 पट्टियाँ 10 नंबर नट बोल्ट रहता। तो 10 नंबर का नट बोल्ट जो रहता वो लगा लेंगे। और एक बाजू का देखो उधर स्प्रिंग है, तो स्प्रिंग रहता और एक घूस रहता, तो ये डाल देंगे। और 8 नंबर का नट बोल्ट रहता उसका ऊपर से पट्टी डाल के पहले ये बियरिंग का लगा लेंगे। वो लगाने के बाद इसके बाद हम लोग दूसरा पट्टियाँ डालेंगे। ये हमारा इंजन फिटिंग कैसा रहा गाइस, आप लोग कमेंट करके बोलो और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये इसका देख रहा पूरा फिटिंग वीडियो हम लोग को पूरा, अगर देखना है तो दूसरा करके एक 8 मिनट का करके वीडियो है, वो भी आप लोग वीडियो देख सकते हैं। और भी गाड़ियाँ का हम लोग वीडियो डालते हैं।
तो हम आ गया, वो पूरा उतर का मैग्नेट जो है वो डालना हो गया। और जो किक का टाइमिंग रहता, नहीं तो कैर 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 कर मार के साउंड आता। तो ये क्या करेंगे हम लोग, जो ऊपर हाइट रहता है कवर के ऊपर, तो सामने की तरह घुमा के इधर घुमा के लगाना। तो तब मार के क्या होता, साउंड नहीं आता। तो इसका जो है ऐसे भी डाल सकते हो, ऐसे भी डाल सकते हो। तो डालने के बाद थोड़ा हल्लो से हाथ से घुमा के डाल देंगे, तो क्या रहता, कर मार के साउंड वो बंद हो जाता। अब हो गया, देखो इसको फिरा लिए, फिराने के बाद वो साउंड नहीं आएगा। अब स्प्रिंग जो आता, अब लोगों को तो मालूम है, एक वो जो दांत बैठाएगा किक का रैचर का, वो रैचर पे आता, चेम्बर पे आता, और प्लास्टिक बूस आते। तो बूस पे लगा लिए, कटिंग प्लस सा हल्का सा ठोक लेंगे, ठोकने के बाद फिट करे तो ईजिली रहता। अब किक फिरा के देख लेंगे हमारा ये काम हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो हमारा काम हो रहा है, चलो अच्छी बात रहता। अब ये छोटा बारीक रहता, तो हम लोग गिरिस लेकर कनेक्टर लेकर इसको डाल देंगे। ये हमारा डालना हो गया, देखो। अब डालने के बाद ऑयल पम्प का पेनियम आता, देखो ये पेनियम बहुत बारीक रहता, बैंड हो गया या नहीं होगा तो आप लोग को चेक कर लेना। लेकिन स्ट्रेट जगह में फेंके तो मालूम पड़ जाता कि ये बैंड है क्या बैंड नहीं है, तो ऐसा करके आप लोग को मालूम पड़ जाता। और कैसे हमारा बैठ गया, देखो काम कंप्लीट होगा। तो इधर का टेंशन ख़त्म हो गया। अरे ऊपर बूस आते तो ऊपर बूस लगा लेंगे, उसके ऊपर एक चाबी आते, वो चाबी लगाएंगे। तो चाबी लगाने के बाद ये पिनियम आता, देखो विगिन जो क्लच का असेंबली रहता है, वो असेंबली को फिराते। तो वो बैठाने के बाद असेंबली हम लोग लगाएंगे। फिर कैसे मार लिए तो क्या रहता, चाबी थोड़ा उठ कर रहेगा तो घट बोल के बैठ जाता। और चाबी इसलिए जाता कभी भी फेल नहीं होना बोल के, ईज़िली बैठ जाते। तो ज़्यादा मारने का कुछ भी नहीं करना पड़ता। और उसका पहले से कैसा था अभी कैसा था, तो अब हो गया वो वीडियो होते होते तो डालना हो गया। तो अब क्या करेंगे, गियर का जो पैडल रहता है तो गियर का पैडल डाल देंगे। अब ये चेंजर है, देखो चेंजर भी हमारा डाल के हम बोले उधर से खोले थे, तो उधर से गियर पूरा कवर निकाले थे। ये डालना हो गया हमारा, गियर भी आता ज़्यादा रहता है ऐसा। ये हमारा काम था। और हमारा वीडियो कैसे लगा कमेंट करके बोलो, चैनल को सब्सक्राइब।